ताज्जुब हो रहा है ना आपको कि मैं अपने प्लांटर के ऊपर ये काली पॉलीथीन क्यों लगा रही हूँ? तो बात यूँ है कि कई दिनों से हमारे यहाँ लगातार बारिश हुई जा रही है और आज जब मैंने अपने प्लांट्स को चेक किया तो मैरून कलर की प्लमेरिया के प्लांटर में इतना ज़्यादा पानी था कि मिट्टी पूरी तरह सैचुरेटेड हो गई थी। प्लांट अपना लोड भी नहीं संभाल पा रहा था और एक तरफ टिल्ट हो गया था। मुझे डर था कि कहीं ऐसा ना हो प्लांट या तो पूरी तरह से निकल के गिर जाए या उसमें रूट रॉट ना हो जाए। तो मैंने काले रंग की गार्बेज जो पन्नी होती को टॉप पे अच्छे से कवर कर दिया और पन्नी को टाइल से इस तरह से दबा भी दिया है ताकि हवा और आंधी से वो उड़ ना पाए, क्योंकि अब मेरे प्लांट की मिट्टी में पानी को सोखने की क्षमता ही नहीं बची है। यही चीज़ मैंने अपने 20-22 साल पुराने एडेनियम के प्लांट के संग भी कर रखी है।